हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं बीटरूट कटलेट, जो काफ़ी हेल्दी भी है। उसको बनाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर दीजिए एंड हिट दैट बेल आइकन सो दैट यू विल गेट ऑल द नोटिफिकेशन व्हेन यू अपलोड एनी न्यू वीडियो। थैंक यू। तो जान लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए हमने लिया है बीटरूट। ये हमने बॉईल करके इसकी स्किन निकाल के इसको ग्रेट कर दिया है। ग्रेटेड पटेटोज, ग्रेटेड कैरेट्स, आप चाहे तो स्वीट कॉर्न, बेबी कॉर्न, बीन्स, आप कोई भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं। आमचूर पाउडर, गार्लिक पेस्ट, ग्रीन चिली पेस्ट, रेड चिली पाउडर, क्यूमन सीड्स पाउडर, टोमेटो पाउडर, सॉल्ट, कोरिएंडर एंड ब्रेड क्रम्स। सो स्टार्ट करते हैं। एंड ऑयल, ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया था, जो काफ़ी यूज़फुल है। ब्रश भी है एंड बॉटल विथ अटैच बॉटल विथ ब्रश। सो और अब हम गैस ऑन कर देंगे ताकि जब तक हम आलू टिक्की बनाएंगे तब तक वो तवा भी गर्म हो जाएगा। यहाँ पे हम पैटीज़ शैलो फ्राई करेंगे, आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्रश्ड ग्रेटेड बीटरूट, ग्रेटेड पोटैटो, ग्रेटेड कैरेट सब ऐड कर देंगे। करीबन 2 कप्स ग्रेटेड बीटरूट लिया है, उसमें 1 कप पोटैटो ऐड किया है, हाफ कप ग्रेटेड कैरेट्स, chopped coriander, green chilies, garlic paste, amchur powder, salt to taste, tomato powder, cumin seeds powder and रेड चिली पाउडर। अब हम इसे एक डो बनाएंगे। ब्रेड क्रम्स ऐड करेंगे थोड़ा, तकरीबन 1.5 कप ब्रेड क्रम्स यूज़ किया और ये देखिए ये डो हो गया। अब हम इसके कटलेट बनाएंगे। आप चाहे तो राउंड शेप कर सकते हैं, हार्ट शेप कर सकते हैं, कुकी कटर की हेल्प से भी आप शेप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल राउंड शेप दूँगी क्योंकि हम टिक्की बना रहे हैं, इसलिए। क्योंकि हम यहाँ पे बर्गर की टिक्की बना रहे हैं तो साइज़ थोड़ी बड़ी रखूँगी और इसे बॉल बना के ब्रेड क्रम्स में डिप करके ऐसे रखना है और फिर हम शैलो फ्राई करेंगे। हमारा तवा गरम हो रहा है तब तक। तो चलिए, तवा गरम हो चुका है, हम इस पर थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड करेंगे एंड टर्न बाय टर्न कटलेट फ्राई करेंगे। अगर आप चाहे तो साइज़ छोटी भी रख सकते हैं, तो यहाँ पे मैंने बर्गर की टिक्की बनाई है। सो 1 पाव की साइज़ इतनी ही होती है। अगर आप क्या करेंगे, अगर बर्गर के लिए छोटी टिक्की बनाएंगे तो या तो आपको एकदम हाफ टिक्की, स्मॉल टिक्की 1 बर्गर में तो आएगी नहीं, 1 पाव में, तो आपको 2 लेनी पड़ेगी और उसको बनाने के लिए फिर आपका बर्गर टूट भी सकता है। सो मैं आपको वो भी बताऊंगी कि बर्गर कैसे बनाते हैं, बट अभी नहीं, अभी हम सिर्फ टिक्की बना रहे हैं। इसके आजू बाजू भी थोड़ा ऑयल स्प्रेड कर देंगे ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी। देखिए कितना ब्यूटीफुली हो गया वन साइड से।
अब हम इसे पलटा के दूसरी साइड भी 5 to 10 मिनट्स स्लो गैस पे होने देंगे। और देखिए ये कितने ब्यूटीफुली हो गए हमारे बीटरूट आलू टिक्की जो बर्गर के लिए हमने बनाए हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बर्गर बना के दिखाऊंगी भी, सेम कटलेट यूज़ करके। सो ट्राई इट। और अगर आपको ये वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो गिव इट अ थम्स अप। थैंक यू।